आज हम पीसी बनाएंगे। हमारा घर सामने है। जल्दी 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 जल्दी। अरे यार सब कुछ तोड़ा जा रहा हूँ मैं। या अरे लग ना, नहीं तो इस चैनल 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 लग जा, चैनल लग जा। लग रहा है कीबोर्ड बनने वाला है। अब हम कहाँ आ गया? ब्लॉक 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 ब्लॉक। ये रहा हमारा ब्लॉक। जल्दी से बनाओ बनाओ। जल्दी से अच्छा बनाना है पीसी। अब हम लगाएंगे माउस टन। अब हम लोग को बनाना है, ये तोड़ो और हम स्टैंड लगाओ ऐसे है। घर पर देख कर ऐसे कराऊंगा। और कहाँ है वो? ये मिल गया। और हाँ, लाइक सब्सक्राइब करके हुए जाना। कहाँ के ब्लॉक ही नहीं मिलता हर वक्त। जीरा ऐसा बनाना है तुमको। और अब इसके पीछे रेड स्टोन गलत लगा रहा हूँ बार बार मैं। चल हो गया। ये दो। अब बस लगाना है अपन। जल्दी से लगाओ। अच्छा लग रहा है ना? अब हमें लगाना है साइन बोर्ड का यहाँ पर भी नहीं है। मिल गया। कुछ नहीं लिखना है इसके अंदर और ऐसे ठन ठन। तो चलो गाइस, ये वाली वीडियो ख़त्म हुई।